माननीय श्री दिलीप वालसे पाटिल साहेब कैबिनेट मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र अ वॉर्म वेलकम बिग राउंड ऑफ अप्लॉज एज वी वेलकम आवर ऑनरेबल मिनिस्टर टुडे टू आयस्ता शुगर समिट 2020 We are indeed honored with your presence, sir. Thank you very much for your esteemed presence here today. May I request Chairman to kindly escort the Honorable Minister to the stage. Big round of applause for our Honorable Minister, Shri Dilip Walse Patil Sahib, Cabinet Minister, Government of Maharashtra. Thank you. Please take your seat. May invite Shri Rahil Sheikh, Vice Chairman IASTA, on the stage, please. Thank you. May invite Shri Ravi Gupta, Chairman Exim Committee IASTA, on the stage, please. Shri Ajit Chaugule Saab, may invite you on the stage. Shri Sanjay Taparaya Ji, Shri R.P. Bagaria Ji, Shri Prakash Nayak Navare Ji, may invite you all on the stage. Thank you. Friends, we have reached the closing session, the valedictory session. Shri Suresh Kumar Vashish Ji may invite you on the stage, sir. Big round of applause for Vashish sir. Thank you. Thank you. Kindly take your seats. Friends, we have had 2 days of wonderful knowledge gaining, knowledge sharing, idea sharing at the third IASTA Conclave Sugar Conclave 2020 here in Mumbai. We thank you all. And now for the closing ceremony, the valedictory session, may I request our chairman to kindly escort our chief guest and the others for the lamp lighting ceremony. Thank you. For the valedictory session, Mananiya Shri Dilip Walse Patil Sahib, Cabinet Minister, Government of Maharashtra. Ketan Bhatt Sahib, may I invite you, sir? Aiye, please. Vashish Ji, Ketan Bhatt Ji. For the closing ceremony. As a respect, may I request everybody to stand up for 1 minute so we have a great closing ceremony for the lamp lighting ceremony. As we close this great conference, IASTA Sugar Conclave 2020, Mananiya Shri Dilip Walse Patil Sahib Ji, bahut bahut dhanyawad aap aaye aaj. Dhanyawad, baith jaiye. Thank you. Kindly return to your seats. Thank you, gentlemen. Dhanyavad, thank you, sir. Thank you. It now gives me great pleasure to invite
our chairman of ISTA, Shri Prafull Vitlani Bhai, to kindly give a special note on the valedictory session and how the 2 days went, sir. We first would like to give a book to our chief guest. Sir, we are giving you a book instead of bouquet because Honorary Prime Minister has said, don't give a bouquet, but give a book. Hence, we are honoring you with a special book today from our chairman. Thank you. Chairman, sir, please sit down. We'll now sum it up. Thank you. Dear friends, कल इनॉग्रेशन सेशन में जो वेलकम स्पीच किया था वो थोड़ी दिमाग से थी, पर ये वैलिडिक्टरी मेरे दिल से आ रही है, क्योंकि दिलीप वलसे पाटिल साहब का जो है कैबिनेट मिनिस्टर बनना वो मुझे खुशी की बात थी, पर वो नेशनल फेडरेशन चेयरमैन से अभी कैबिनेट मिनिस्टर हुए हैं वो मेरे लिए दुख की बात है, क्योंकि जहाँ पे भी आयिस्ता को हेल्प लगती थी और कहीं पे भी मैंने दिलीप वलसे पाटिल साहब को फ़ोन किया है और एक रिंग में मेरा फ़ोन नहीं उठाया, ऐसा मेरा एक भी बार नहीं हुआ है। और जब मिनिस्टर बन गए तभी भी मैंने जो फ़ोन किया है तो मुझे इतने बोले, मुझे ये बताओ कि मुझे कब आना है। ये जो प्रेम उनका है, तो मैं अभी कुछ उनके लिए ये शब्द नहीं बोलूँगा, पर इतना ही कहूँगा कि आयिस्ता जो है उसमें हमारे साहब का बहुत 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 सहकार्य रहा है, और जो आयिस्ता ने जो प्रोग्रेस की है 3 साल में, उसमें अगर उनकी जो हमको हेल्प नहीं रहती तो शायद ये स्टेज नहीं आता था। जब मैं 2018 में गया था और मुझे बोला कि साहब को ऑर्गेनाइज़र मुझे नेशनल फेडरेशन चाहिए तो आप मुझे हेल्प करिए, तभी साहब आपने मुझे बोला था कि ये साल आप साखर संघ को करो, और 2018 में आपका देख के उसके बाद 2020 या 19 से हम आपके साथ हो जाएंगे। और 2018 में जो एक दिन का सेमिनार था, 400 डेलीगेट्स आयिस्ता ने उनके कैटेगरी से ईमेल मंगाए थे और हमने एक्सेप्ट किए थे नो चार्ज पे, और वो ऐसा एक दिन का सेमिनार हुआ था कि सब कोऑपरेटिव शुगर मिलों ने एक्सपोर्ट में हिस्सा लिया था। और वो जो ब्रीफिंग नायक नावरे साहब ने दिलीप वलसे पाटिल साहब को दिया था, तो ये बार मैंने पूछा, सर आपने बोला था तो मैं आपका नेशनल फेडरेशन का ये चाहता हूँ। प्रफुल्ल भाई कन्फर्म, कोई बात नहीं, सीधा कन्फर्म। और जो फिर नायक नोरे साहब ने अपने पूरे जोश से ये जो काम किया है हमको ये प्रोग्राम सक्सेस करने में, शायद नेशनल फेडरेशन हमारे साथ न होता तो हमारे गुजरात के दोस्त यहाँ नहीं रहते। और काफ़ी, जैसे आपको मैं सर बताता हूँ कि इनॉग्रेशन में कम से कम 22 शुगर फैक्ट्री के MD, चेयरमैन और उनके स्टाफ गुजरात से आए थे। गुजरात की अटेंडेंस ब्रिलियंट रही, और उसके लिए जो है हमें नायक नोरे साहब ने जो हेल्प किया, तो ऐसा लग रहा है कि हम सब साथ में ही है अभी। और जैसे मैंने कल मेरी स्पीच में बोला था, इनॉग्रल स्पीच में, कि मुझे काफ़ी जन बोल रहे थे कि आप ये 2 महीने से देख रहे कि सिर्फ कॉन्क्लेव के लिए ज़्यादा टाइम दे रहे हो, तो आपका फैमिली डिस्टर्ब नहीं हो रहा है क्या? तो यस, वहाँ मेरी वाइफ बैठी है अभी भी, वो रवि गुप्ता को कंप्लेंट कर रही थी 2 दिन से कर रही है। जी हाँ, मैं वहाँ पे डिस्टर्ब हो रहा था, पर जैसे मैंने कल भी बोला कि मैंने आयिस्ता को जन्म दिया है और मेरे 2 फैमिली है, आयिस्ता भी मेरा फैमिली है और मेरा फैमिली भी मेरा फैमिली है। तो तभी मुझे कोई एक जन ने स्टेज पे कहा था कि आपको बेटी नहीं है, सिर्फ एक हार्दिक बेटा है, तो आयिस्ता आपकी बेटी है। तो हाँ, मुझे ये वैलिडिक्टरी सेशन में
जैसे बेटी की शादी का ये लास्ट हिस्सा हो उस तरह से मेरे को एक हार्ट से सब मेरे लफ्ज निकल रहे हैं। तो ये ऐसा लग रहा है कि जिंदगी में कोई ऐसा मैंने कुछ मेरी तरफ से जो हो सके वो छोटा काम किया है जिसमें मुझे दुख हो रहा है। पर ज़्यादा मेरी हार्ट से न बोलते हुए मैं और कुछ नहीं कहूँगा, इतना ही कहूँगा कि ये सक्सेस के लिए अगर मुझे मेरे साथ रवि गुप्ता जी नहीं जुड़ते थे तो ये मेरा फ्लॉप शो होता था। तो मैं आज हार्ट से रवि गुप्ता जी का बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि जो 20 दिन उन्होंने मेरे को, जो मैं एकदम नर्वस हो गया था, 20 दिन उन्होंने जो मुझे हेल्प की है, शायद ये सक्सेस के लिए जितना भी मैं रवि जी को जो मैं दूँ उतना वो कम रहेगा। मैं आज इससे ज़्यादा कुछ बोल नहीं पाऊँगा और मैं ये फंक्शन को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। प्लीज़ मेहरबानी। थैंक यू वेरी मच श्री प्रफुल्ल विटलानी जी फॉर योर लवली वर्ड्स विच यू स्पोक फ्रॉम द हार्ट। आपने दिल से बहुत कुछ बोला सर आज, बहुत बहुत धन्यवाद। मे इन्वाइट रवि गुप्ता जी टू काइंडली गिव हिज क्लोजिंग थॉट्स ऑन आयस्ता 2020। बहुत बहुत धन्यवाद सर। मैं इस कुछ मिनटों में आपको अवगत कराना चाहूँगा कि पिछले दो दिनों में जो हमने सेशंस में किया उससे क्या क्या निकल के आया। एक तो जो बात सामने आई कि देश इस तरफ चला गया है बिकॉज ऑफ यूपी में ये जो नई वैरायटी आई है, अच्छी बात है ये कि हम सरप्लस की ओर आ चुके हैं जिसमें 5 से 6 मिलियन टन सरप्लस अगले 3-4 सालों में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए कुछ लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन जो है वो करना पड़ेगा। और कॉन्फ्रेंस में एक ये आया कि चाहे हम एक्सपोर्ट सब्सिडी सरकार कितनी देती रहे लेकिन लंबे समय के लिए एक्सपोर्ट सब्सिडी के बाद जो है चीनी की सरप्लस को निकालना वाजिब नहीं होगा, उसका जो है एथेनॉल प्रोग्राम से ही सॉल्यूशन होगा। सरकार ने एथेनॉल प्रोग्राम के लिए बहुत प्रोत्साहन दिए हैं, अच्छी एथेनॉल की प्राइस भी की है, लेकिन और नए प्रोजेक्ट लगे इसके लिए सरकार ने इंटरेस्ट की भी सबवेंशन दी है, लेकिन फिर भी एथेनॉल जो है कैपेसिटी इतनी ज़्यादा नहीं आ रही है। और उसका सबसे बड़ा कारण है कि हमारी कोऑपरेटिव्स की प्रॉब्लम को समझना पड़ेगा, क्योंकि कोऑपरेटिव्स के पास ऐसी बैलेंस शीट नहीं है कि वो बैंक से जाके उनसे लोन ले सके अपने एथेनॉल प्रोजेक्ट के लिए। तो इसके लिए एक सुझाव आया कि क्यों ना हम अपनी शुगर यूनिट के बीच में ही जो एथेनॉल के लिए जगह अलग कर दें उसको रिंग फेंस कर दें, और जो बैंक है जो फ्यूचर में आने वाला इन्फ्लो है एथेनॉल से जो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के थ्रू आएगा उसको सिक्योरिटाइज करके और उसको प्लांट को लोन दें। तो शाम को हमने एक सेशन बैंक्स का भी रखा था जिसमें नबार्ड आया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आया, AIRC के आए, प्राइवेट इक्विटी इन्वेस्टर आए। तो ये आइडिया ऐसा लगा कि ये आगे बढ़ने वाला है। तो अगर ये आइडिया बढ़ जाता है कि फ्यूचर इनफ्लो के बेसिस पे हम अपने एथेनॉल के प्रोजेक्ट फंड कर लें तो ये हमारे कोऑपरेटिव्स के लिए बहुत अच्छा होगा। और दूसरा एक चीज़ जो सामने निकल के आई कि सरकार ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ाई, वो तो अच्छा है कि 29 से 31 रुपये हो गया, लेकिन 31 रुपये भी जो प्राइस है वो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के बहुत नीचे है, तो इसलिए इसको दोबारा जो है एक्सपोर्ट प्राइस को जो मिनिमम सपोर्ट सेल प्राइस को बढ़ाना चाहिए। तीसरा हमने एक सेशन सर एक ऑर्गेनिक शुगर के लिए रखा कि अभी हमारे को ऑर्गेनिक शुगर की विदेशों में डबल जो है कीमत मिलती है। मान लो अगर ऑर्डनरी शुगर की प्राइस $350 है तो विदेशों में ऑर्गेनिक शुगर जो है $700 में बिकती है। तो हमें जो है ऑर्गेनिक शुगर की कंट्री की तरफ ध्यान देना चाहिए ताकि, और हमारे कोऑपरेटिव्स बिल्कुल ही इक्विप्ड हैं। तो हमने एक मॉडल था ये नर्मदा शुगर का गुजरात में, जिन्होंने 5,000 एकड़ जो एरिया है वो ऑर्गेनिक शुगर में लिया है। तो अभी वो बता रहे थे कि देश में ही इतनी डिमांड है कि उनको एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो तीसरा विषय ऑर्गेनिक शुगर के लिए आया। और चौथा विषय ये है कि ये जो नेगेटिविटी अबाउट शुगर है कि शुगर ख़राब है, तो एक जारनिकोव के सज्जन ने जो है अपना प्रेजेंटेशन दिया जिसमें ये देखा गया कि जो आज शुगर के बारे में नेगेटिविटी या कंजम्पशन कम करना चाह रहे हैं उन देशों में आज भी शुगर की कंजम्पशन जो है 60 किलो पर कैपिटा है,
यूरोप में जो शुगर की कंजम्पशन 40 किलो पर कैपिटा थी, हमारे देश में अभी भी 20 किलो पर कैपिटा कंजम्पशन है, तो इतना और नेगेटिविटी की और होना अग्रसर होना ठीक नहीं है। चौथा, एक ओपनिंग रिमार्क में हमने एक स्पेशल धन्यवाद दिया वशिष्ठ साहब को, जो हम जॉइंट सेक्रेटरी शुगर रहे हैं, और मेरा इनको बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद है पर्सनली भी आयस्टा की ओर से और पूरी शुगर इंडस्ट्री की ओर से। इनके टेन्योर में जितने डिसीजन हुए, मैं नहीं मानता कि ऐसे इतने जो पाथ ब्रेकिंग डिसीजन जो हैं वो किसी भी टेन्योर में हुए होंगे। इनके समय में मिनिमम सपोर्ट सेल प्राइस हुआ, इनके समय में कोटा सिस्टम हुआ, इनके समय में एथेनॉल की प्राइसेस बढ़ी, इनके समय में एथेनॉल की फंडिंग के प्रोजेक्ट बढ़े, तो मैं इनको बहुत बहुत बधाई देता हूँ और अपनी तरफ से बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। और इनके साथ बैठे ज्वाइल जी, ये हमेशा हमारे साथ रहते हैं, और मैं ज्वाइल जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि वो हमारे साथ रहेंगे। एक लास्ट में सिर्फ एक ही बात कहूँगा सर, जब से आपने नेशनल फेडरेशन में इंटरेस्ट लेना शुरू किया है, मैं पिछले 2 सालों की बात कर रहा हूँ, नायक नवारे जी MD बने हैं और आप उस समय प्रेसिडेंट थे, तब से एक ऐसा माहौल दिल्ली में बन गया है कि हम लोग इकट्ठे जाके अब खुद ही पॉलिसी को दिल्ली में सरकार में हमारा एक महत्व बढ़ गया है, सरकार सुनती है। मैं और प्रकाश बहुत अक्सर जाते हैं मिनिस्ट्री में, आपस में डिस्कस करते हैं। आपने देखा होगा लास्ट 2 साल में मिनिस्ट्री ने हमारा सुनना, हमारा महत्व बहुत बढ़ गया है। हमारा और प्रकाश से मैं डिस्कशन करता रहता हूँ कि हमें अपना जो प्रॉब्लम हमारी वेस्ट इंडिया की डिफरेंट है, इसको लेके सरकार के और जाना चाहिए। अभी हमारे जो शॉर्टलिस्टेड प्रोजेक्ट हैं कि किस तरह हमारे कोऑपरेटिव मिल्स जो हैं वो एथेनॉल प्लांट लगा सकें, एग्जिस्टिंग बैलेंस शीट पे नहीं बट आने वाले इनफ्लो के हिसाब से, एक वो है, दूसरा ऑर्गेनिक शुगर है। और हम आपको प्रॉमिस करते हैं कि दिल्ली में बैठे हुए प्रकाश जी की मदद से हम सरकार में कोई भी ऐसा काम होगा जो इंडस्ट्री के लिए अच्छा होगा, उसको हम पूरे का पूरा करते रहेंगे। इसके साथ मैं अपनी आई टेक योर लीव। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू वेरी मच रवि गुप्ता जी। मे आई नाउ इनवाइट वाइस चेयरमैन मिस्टर राहिल शेख टू प्रपोज अ वोट ऑफ थैंक्स, आफ्टर विच वी विल डू अदर एक्टिविटीज। थैंक यू। गुड इवनिंग एवरीवन। On behalf of AISTA, its managing committee, I would like to thank you all, especially Valse Patil Saab, Suresh Rana Saab, for attending with us, especially the effort of the first 2 days. I should be thanking Vashish Saab, Juyal Saab to be present for all the discussions, I think, AISTA is always an emotional matter for all of us because it's the fight which we have done against ourselves to create it, with the objective of AISTA being to bring in a trader community inside the stakeholder, because I always believed, being a trader for 29 years, that it was the most ignored commodity in this country, despite it making the price movement for the country. So AISTA is always, Valse Patil Saab is very close to heart, and we all, I should thank, the Delhi team, especially Karan, Sanjay Bhai, Ravi, Sood Saab, Bagaria Saab, for doing this effort of AISTA and bringing in the second conclave which we are having today. And you taking off your time, sir, for us. And as Praful and Ravi already highlighted, what is the importance of National Sugar Federation for AISTA, because you holded our hand first. And without your holding our hand, I think we wouldn't have even got up or stand up on our legs. So thank you very much for all that support, help which you have given us. And I thank you all for attending. And all the time and spent and energy we have done, I hope the policy and Indian sugar industry prosper along with all its stakeholder, and we become the king in the world as far as the word sugar is concerned. Thank you very much. Thank you very much, Rahil bhai. Maniya Patil sahib, aapse anurodh hai ki aap aaye, hame aashirwad dein AISTA ko aur do shabd bolein. Big round of applause.
ऑल इंडिया शुगर ट्रेड एसोसिएशन के माध्यम से आयोजित दो दिन के इस परिषद में अंतिम चरण में मंच पर विराजित हमारे शुगर के एक्स जॉइंट सेक्रेटरी श्री वशिष्ठ साहब, श्री प्रफुल्ल भाई विठलानी, रवि गुप्ता जी, नायक नवरे जी, भगारिया जी, चौगुले जी, राहिल शेख जी, गुजरात के मैनेजिंग डायरेक्टर केतन भाई, जितेंद्र जी जोयल, संजय जी टपारिया, सभागृह में उपस्थित सभी स्टेक होल्डर्स, ट्रेडर्स, मिल्स, सभी क्षेत्र के मान्यवर भाई और बहनों, जब मैंने इनविटेशन एक्सेप्ट किया था और आने का तय किया था, जब मैं नेशनल फेडरेशन के प्रेसिडेंट के रूप में आने वाला था, बीच में थोड़ी पॉलिटिकल एक्टिविटी हो गई, मैं दूसरे रोल में चला गया। कल आना था इनॉग्रेशन के लिए, कोई कारण से आ नहीं पाया और अभी आया तो अभी भी लेट आ गया, सॉरी फॉर दैट। मुझे बताया गया कि हमारे CACP के चेयरमैन साहब कल आए थे, जयेश शुगर दत्ता जी ने मार्गदर्शन किया, महाराष्ट्र के शुगर कमिश्नर आए थे, दांडेगावकर जी आज आ गए, केतन भाई पटेल हमारे वाइस प्रेसिडेंट नेशनल फेडरेशन आ गए, शुगर फैक्ट्रीज के सारे प्रतिनिधि और बाकी सभी क्षेत्र के ट्रेडर्स, सभी आप लोग यहाँ पर आ गए। मुझे पूरा विश्वास है कि प्रफुल्ल भाई जो लगन के साथ कोई चीज़ हाथ में लेते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करते हैं, तो उनका उद्देश्य यही होता है कि जो सब्जेक्ट है उसको पूरा से पूरा जस्टिस मिलना चाहिए। दो दिन आपने काफ़ी बहस की होगी, चर्चा की होगी, एक्सपर्ट लोगों ने मार्गदर्शन आप सभी को किया और आप लोगों ने भी बहुत मन से यहाँ पर आपकी हाजिरी लगाई। आज शुगर सेक्टर जो है काफ़ी चैलेंजेस फेस कर रहे हैं और इसका कारण यही है कि वर्ल्ड में और अपने देश में गन्ने का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो गया है, स्टॉक्स ज़्यादा हो गया है और ये स्टॉक्स ज़्यादा होने के कारण जो मिनिमम सेलिंग प्राइस मिलना चाहिए वो मिलना दिक्कत हो गया है। एक बाजू में फार्मर्स को FRP हो, SAP हो देना पड़ रहा है और सबके बैलेंस शीट बिगड़ते जा रहे हैं, लेकिन मैं भारत सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जभी जभी इस क्षेत्र के सामने कोई समस्या खड़ी हुई तो हम जभी चाहे सेक्रेटरी साहब के जाते थे, जॉइंट सेक्रेटरी साहब के पास जाते थे, मंत्री जी के पास जाते थे और ये अपने सेक्टर के जितने भी प्रश्न थे, जितने भी तकलीफें थी उनके सामने रखने के बाद एक तो चाहे
एक्सपोर्ट पॉलिसी हो, उसको सब्सिडी देना हो, इथेनॉल पॉलिसी हो, उसको मदद करनी हो, बहुत दिल से ये काम हमारे अधिकारी लोगों ने भी किया, गवर्नमेंट ने किया, इसीलिए मैं सबको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। इस साल में थोड़ा कोई बदल आया है, थोड़े रेट्स अभी ऊपर जा रहे शुगर चीनी के, और ऐसा लगता है कि इसके साथ थोड़ा सेक्टर में सुधार आएगा। सेक्टर में सुधार नहीं आएगा तो आगे हमारे सबके लिए बहुत चुनौतियाँ खड़ी हो सकती है, इसलिए नेशनल फेडरेशन, आहिस्ता, विस्मा, इस्मा, ये जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये सब लोग इकट्ठा आकर पॉलिसी मेकिंग में गवर्नमेंट के पास जाकर हम लोग कोशिश करते रहेंगे और ज़रूर इस क्षेत्र के सामने जो चुनौतियाँ हैं उसको हल करने का कोशिश करेंगे। आप सब लोग इसके साथ रहेंगे। फिर एक बार मैं प्रफुल्ल भाई विठलानी जी, रवि गुप्ता जी, राहिल भाई, सबको और जितने भी ऑर्गेनाइजर्स हैं सबको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, और आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद देकर मेरे वाणी को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भारत। थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर। प्लीज़ वेट, वी रिक्वेस्ट यू टू एक्सेप्ट अ स्मॉल टोकन ऑफ एप्रिसिएशन फ्रॉम आयस्ता।